का काम करवाने जा रहे हैं। करो भाई, जब 70 की स्पीड में लगने वाली है ये। तो भी हम पहुंच चुके हैं गग्गल, और ये चेक करो मनाली। यहाँ पे जाएंगे एक बार यार, 2 3 3। तो देख सकते हो जाम लग गया 1 मिनट सेकेंड में। यहाँ से लोग तो जाएंगे भाई आराम से। नमस्ते फॉर एवरीवन, आई होप यू आर फाइन एंड वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो आज का ब्लॉग भाई कुछ ऐसी लोकेशन से स्टार्ट हो रहा है। मतलब मैं धर्मशाला में अभी, और इसको निकालना पहले तो देखते इसका ऑयल लीक तो नहीं हो रहा है, क्योंकि कल हम यहाँ पे आए थे चेक करने, तो शायद किसी और बाइक का ऑयल यहाँ पे गिरा हुआ था, तो हमको लगा हमारी बाइक का ना हो, तो हम फिर से दोबारा चेक करें। चेक करो कहाँ पे है। आज हम इस बाइक का काम करवाने जा रहे हैं, काम वगैरह करवाएंगे इसका। और हवा तो आज काफी ज्यादा लग रही है, और भाई आज पहली बार धर्मशाला का मौसम भाई इतना सही है, जो भी भाई 2-3 दिन यहाँ पे, मेरे को काफी टाइम यहाँ पे हो गया, मेरे को 1-2 हफ्ते हो गए यहाँ पे रहते हुए। और भाई यहाँ पर भाई बारिश ही बारिश लगातार, कब धूप निकल रही है भाई। यहाँ पे इस साइड को टर्न लेना है। एजेंसी की तरफ जा रहे हैं, रिएक्शन, लेकिन भाई मोटो लोग ये लगा के दे रखा है, इसे पक्का मिलने वाले हैं। देखा ही नहीं है भाई हमारी तरफ तो देखा ही नहीं। अरे वॉइस मेरे को पता भी नहीं अभी कितनी अच्छी आ रही है। पहले तो ठीक आती थी, लेकिन आज मैं थोड़े स्पीड कर रहा हूँ। मोटो ब्लॉग में इतनी ज़्यादा स्पीड होती नहीं है मेरे हिसाब से। और लुक केयर द गाइस, ये कौन है। तो चलें, आज काम करवाएंगे और कल निकलेंगे हम घर को। और कल का ब्लॉग भाई काफ़ी ज़्यादा लंबा होने वाला है, फर्स्ट टाइम जो इतना लंबा ब्लॉग करूँगा मैं। और सोलो राइड होगी, और फ़ोन में बीच में रिकॉर्डिंग रोकनी भी पड़ेगी, क्योंकि इतनी ज़्यादा भाई हमारे पास स्टोरेज नहीं है। और रेस भी तो नहीं पकड़ रही बाइक भाई स्पीड पकड़ेगी तेरी, चिकला तो गियर नहीं जा रहे हम न्यूट्रल बिल्कुल भाई। देखते हैं कहाँ तक जाती है। लिखो क्या तो और भाई देख सकते हो अभी पहुँच चुके हैं, पता नहीं ये कौन सी जगह है। बीच बीच में थोड़े स्टेशन के आगे थोड़ी जगह भाई बदलती रहती है, मुझे पता नहीं है इसका नाम। और ठीक पकड़ी है बाइक में न्यूट्रल। तो अभी सोच सकते हो कितनी भाई साहब कितनी वो होगी इस यहाँ पे चढ़ाई आते टाइम, मतलब दिखती जरा भी नहीं आपको भी अभी दिख रहा होगा भाई थोड़ी सी, लेकिन आप चेक करो भाई जब भाई 70 की स्पीड में लगने वाली है ये। वो गाड़ी वगैरह ना जाए एकदम चार्जे में, बाकी तो क्या मुझे पता भी नहीं है भाई कैसा दिख रहा है व्यू। मेरे चलो कोई नहीं, जैसा भी होगा। अच्छा नारियल पानी मैंने आज तक भी नहीं पिया है, मतलब ऐसे बाजार पे, ऐसे तो घर में तो चलो निकल लेते हैं नारियल जब लेके आते हैं सूखा वाला, लेकिन इस नारियल का पानी कभी नहीं पिया है अभी तक। जो नारियल पानी नारियल में स्ट्रॉबेरी भी हैं। हाँ वो ड्रीम है। यहाँ पे भाई काफी ज्यादा महंगाई है, तो भाई हमें रिस्क नहीं ले सकते हैं भाई। हम अंधेरे में आए थे पिछली बार बाइक लेके, तो ज्यादा पता नहीं चला था। इस बार अच्छे से भाई दिख रहा है सब कुछ। यहाँ पे बिल्कुल बोला कि व्यू बनाए मोड़ का।
देखो भाई क्या रोड है यहाँ पे। यहाँ पे ऐसी रोड अगर चुवाड़ी में आ जाए फिर तो भाई साहब बवाल। चलो चुवाड़ी में जैसी हैं वैसी अच्छी हैं, यहाँ पे जैसी हैं वैसी अच्छी हैं। अभी 12-13 किलोमीटर दूर है तो मुझे पता नहीं है भाई कितना टाइम लगने वाला है। और भाई आवाज़ मेरे को पता है भाई वॉइस तो बिल्कुल खत्म होगी। अभी नहीं लगेगा, जब ब्रेक लगाने के टाइम आएगा ना तब लगेगा चक्कर लग रही थी। हाँ बस कोई रोड साइड से ना आए बाकी तो भाई साहब बाकी सब चल गया। नींद के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है ये। तो भी हम पहुंच चुके हैं गग्गल। और ये चेक करो मनाली, यहाँ पे जाएंगे एक बार यार। 233 मतलब चुवाड़ी से 314-15 किलोमीटर। कोई नहीं भाई लगा देंगे हम, इस बाइक पे लगाएंगे भाई। और प्लेट ही खराब है भाई, कैसे कैसे प्रोसेस। और हाईवे चेक करो बिल्कुल सीधा, बाइक सही होती है अभी अच्छा है। तो स्पीड ब्रेकर इतने बड़े होते हैं ना, दिखते भी तब है जब पास में पहुंच जाते हैं हम। तो देख सकते हो जाम लग गया 1 मिनट 2 में। सच बताऊँ तो यहाँ पे गलती बाइकर की है। अगर बाइक है बस की सवारियाँ निकल रही हैं तो जाम लग गया है। तो यहाँ से रास्ता आता है एजेंसी, वो है यहाँ पे। यहाँ से लोग जाएंगे भाई आराम से। तो फाइनली यहाँ पे हमने लगा दिया बाइक। और ये चेक करो यार, ये कोई इंश्योरेंस पर है कोई केस पर है। ये देखो बाइक चेक करो भाई, कितनी सारी बाइकें लगी हुई है यहाँ पे। और अभी थोड़ी देर बाद भाई लाइसेंस लेके आना चाहिए हमारे को अपना। हमने एक ट्रायल के लिए बाइक लेनी थी, तो अभी अंदर बात करते हैं। सर्विस करवानी थी। तो अभी सर्विस वगैरह करवाने वाले हैं। और क्या बोलते हैं ना, क्लच प्लेट में मतलब फर्क पड़ गई क्लच प्लेट में, वो भी करवाना है। और गियर 4 ही डलते हैं इसमें। सर्विस भी करानी है। हाँ।
किस नाम से गाड़ी है? ये पापा के नाम से।